बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शिव कुमार बटालवी का एक गीत वो बड़ा मानी खेज़ और ज़िंदगी के हक़ाइक़ अपने अंदर समेटे हुए है और वो अपनी ज़िंदगी में वो अपनी आवाज़ में भी पढ़ा करते थे। तो आप YouTube में जाकर सुन सकते हैं उसको कि सिखर वो कहते हैं सिखर दोपहर सिर ते पंजाबी च आप शिखर दोपहर भी कह देने सिखर दोपहर सिर ते। जैसे पुराना एक गाना था कि शिखर दोपहर पिपली दे थले मैं छणकाइयाँ वंगा, नूर जहान का मशहूर गाना हमारे दौर का। शादी ब्याह पे भी बहुत लोग सुना करते थे। ज़बान दा आम था। आज तो हमने सारी पुरानी मौसीकी को भूल कर और ये बेहंगम सी गैर तहज़ीब याफ्ता और बेसुरी सी मौसीकी को अपना लिया है। तो वो कहते हैं सिखर दोपहर सिर ते मेरा टल चलिया परछावां। जो दोपहर अपने उरूज पर आ गई है और मेरा परछावां, मेरी परछाई, मेरा साया ढल चला है। ज़िंदगी का साया मुराद ये है कि ज़िंदगी का की दोपहर उरूज पर है और साया ढलने को है, यानी उम्र का आखिरी हिस्सा आने को है। सिखर दोपहर सिर ते मेरा टल चलिया परछावां, कब्रां उड़ीक दियां मैनू ज्यों पुत्रां नूं मावां। और मुझे कब्रें मेरा इंतज़ार करती हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे बिछड़ी हुई माँ का जब बिछड़ी हुई माँ अपने बेटे का इंतज़ार करती है। तो सिखर दोपहर सिर ते मेरा टल चलिया परछावां, कब्रां उड़ीक दियां मैनू ज्यों पुत्रां नूं मावां। फिर वो कहते हैं ज़िंदगी दा थल तपदा, थल मैदान रेगिस्तान। और ये ज़िंदगी का थल तपदा यानी ज़िंदगी की कड़ी धूप मुश्किलात मुराद हैं। ज़िंदगी के दुख तकलीफ़ें और मुश्किलात उरूज पर। ज़िंदगी दा थल तपदा, ज़िंदगी की तलखियाँ जो हैं वो उरूज पर हैं। और कले रुख दी होंद विच मेरी, और मेरी मौजूदगी उसमें इस तरह से है कि जैसे तपते हुए सहरा में, तपते हुए रेगिस्तान में एक अकेला तन्हा दरख्त खड़ा होता है। होंद मौजूदगी। तो ज़िंदगी दा थल तपदा कले रुख दी होंद विच मेरी, ज़िंदगी का ये सहरा तप रहा है और मेरी मौजूदगी वहाँ अकेले दरख्त की मानिंद है। ज़िंदगी दा थल तपदा कले रुख दी होंद विच मेरी, दुखां वाली गैर चढ़ी वगे गमां वाली तेज़ हनेरी। दुखां वाली गैर चढ़ी, जब हम आंधी आने को है, आंधी आने से पहले किसी एक तरफ आसमान पर गहर सी छा जाती है। ऐसा मालूम होता है कि अब आंधी आने वाली है। तो वो कहता है कि ज़िंदगी दा थल तपदा कले रुख दी होंद विच मेरी, दुखां वाली गैर चढ़ी वगे गमां वाली तेज़ हनेरी। अब वो पहले जो मंज़र के अब छाँव ढल चली है कि उसमें गहर चढ़ी है एक तरफ और गम की तेज़ अंधेरी आंधी जो है वो चल रही है। तो सिखर दोपहर, वो उस दोपहर का मंज़र ज़हन में लाइए। तो ये गम की तेज़ आंधी चल रही है और गहर एक तरफ चढ़ी हुई है। दुखां वाली गहर चढ़ी वगे गमां वाली तेज़ हनेरी। आगे कहते हैं मैं भी कहा रुख चंद्रा, जिन्हों खा गईयां उस दियां छावां। अब पूरा बंद देखिएगा कि ज़िंदगी दा थल तपदा कले रुख दी होंद विच मेरी, दुखां वाली गैर चढ़ी वगे गमां वाली तेज़ हनेरी। मैं भी कहा रुख चंद्रा, जिन्हों खा गईयां उस दियां छावां। मैं भी कैसा बदनसीब दरख्त हूँ जिसको उसकी अपनी छाँव खा गई है। कि जैसे इंसान अपने लिए सोचता है
कि मैं ही कैसा बदनसीब इंसान हूँ जो अपने लिए मौत का सबब बन रहा है, जो अपनी ज़िंदगी के दर पे हो रहा है, जो अपना नुकसान आप कर रहा है। तो वो कहता है कि ज़िंदगी दा थल तपदा, कले रुख दी होंद विच मेरी, दुखां वाली गैर चढ़ी, वगे गमां वाली तेज़ हनेरी, मैं भी कहा रुख चंदरा, जिन्हों खा गईयां उस दियां छावां। मुझे अपनी छाँव, मैं उस दरख्त की तरह हूँ जिसको अपनी छाँव खुद खा गई है। और आगे वो कहता है कि हिजरां च सड़दे ने सुखे रोट ते सुखियां रोटियां, सुखियां चूरियां। हिजरां च सड़दे ने, हिजर में जलते हैं जो हमने जिन रोटियों की और जिन चूरियों की मन्नत मानी है, वो जुदाई में जल रहे हैं, वो सड़ रहे हैं। हिजरां च सड़दे ने सुखे रोट, सुखना, सुखना सुखे पंजाबी च मन्नत मानना को कहते हैं। हिजरां च सड़दे ने सुखे रोट ते सुखियां चूरियां, उमरां तां मुक चलियां पर मुकियां ना मत्थे दियां दूरियां। हिजर में जलते हैं जो हमने रोटियां और जो चूरियां हमने मन्नत मानी थी, उनको आग लगी हुई है, वो बेईमानी साबित हो रही है। और उम्रां तां मुक चलियां पर मुकियां ना मत्थे दियां दूरियां। उम्र ख़त्म हो रही है, लेकिन जो मत्थे दियां दूरियां, नाराज़गियाँ, जो नाराज़गियाँ हमने पाल रखी थी, वो ख़त्म होने को नहीं आ रही हैं। और ये एक ऐसी हकीकत है कि इंसान को पछतावा आखिरी उम्र में जाकर पछतावे के सिवा कुछ और बाकी नहीं रह जाता, कि जब उसे महसूस होता है कि ज़िंदगी सारी मत्थे दियां दूरियां यानी नाराज़गियाँ ही मूल ली हैं। कोई मोहब्बत और कुछ रिश्ते और रिश्तेदारियाँ और लोगों के साथ उन्स और अपने साथ मोहब्बत, ये सारी चीज़ें आखिरी उम्र में जब पछतावा आता है तो फिर तकलीफ़ बनकर सुहाने रूह बनती हुई नज़र आती है। हिजरां च सड़दे ने सुखे रोट ते सुखियां चूरियां, उमरां तां मुक चलियां पर मुकियां ना मत्थे दियां दूरियां। रज रज झूठ बोलिया मेरे नाल चंदरियां कावां। अब रज रज झूठ बोलिया मेरे नाल चंदरियां कावां, सिखर दोपहर सिर ते मेरा ढल चलिया परछावां। यानी कव्वों ने जी भर कर झूठ बोला मेरे साथ। किस तरह कि वो बार बार मेरी मुंडेर पे आके काएं काएं करते रहे हैं, किसी के आने का संदेशा देते रहे हैं, लेकिन आया कोई नहीं। इसका मतलब उन्होंने, शायर कहता है कि कौवे उसके साथ झूठ बोलते रहे हैं। तो रज रज के ना किसी ने आना था ना कोई आया, तो कौवे झूठ बोल बोल के मेरा दिल बहलाते रहे हैं। सिखर दोपहर सिर ते मेरा टल चलिया परछावां। और फिर वो कहते हैं कि लोका मेरे गीत सुन ले, लोका मेरे गीत सुन ले, मेरा दुख था किसे भी ना जानिया। लोगों ने मेरे गीत तो सुने, लेकिन जो मेरा हकीकी दुख था वो किसी ने नहीं जाना। और लखा मेरा शीश चूम गए, लाखों ने मेरा मुंह चूमा, चेहरा चूमा, पर मुखड़ा किसे भी ना पहचाना। पर किसी ने भी मेरा चेहरा पहचाना नहीं, मुझे पहचाना नहीं है। अज इस मुखड़े तो मैं अपना आप लुकावां। और आज जब वक्त का आखिरी पहर है, ज़िंदगी का आखिरी मरहला चल रहा है, उस वक्त सिवाय अपना मुंह मैं अपने आप से छुपाता हूँ, अपने आप से मैं शर्मिंदा होता हूँ। और ये भी एक ज़िंदगी की बड़ी हकीकत है कि आखिरी उम्र में अपने आप से आदमी मुंह छुपाता है, अपने आप से आदमी शर्मिंदा होता है, क्योंकि ज़िंदगी भर की जो तलखियाँ हैं वो उसकी यादों का हिस्सा बन चुकी होती हैं। और उसकी यादें फिर एक
टीस की सूरत में उसके दिलो दिमाग पर चुभती हुई हैं, कांटे की सूरत में चुभती हुई नज़र आती हैं। तो ये भी एक हकीकत है जिस पर शायर ने गीत लिखा है। इसको मैं थोड़ा सा जिस तरह से उन्होंने गाया है उसी तरह मैं इसको एक बंद आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ कि शिखर दोपहर सिर ते मेरा ढल चलिया परछावां कबरां उड़ीक दियां मैनू ज्यों पुत्रां नू मावां। जिंदगी दा थल तपदा कल्ले रुख दी होंद विच मेरी, जिंदगी दा थल तपदा कल्ले रुख दी होंद विच मेरी, दुखां वाली गैर चढ़ी चले गमां वाली तेज हनेरी, मैं भी कहा रुख चंदरा जिनू खा गईयां उस दियां छावां, शिखर दोपहर सिर ते मेरा ढल चलिया परछावां।